हेलो जान, जानू जाने जिगर। और सुनाओ जान, कैसे हो? अच्छा हाँ, मैं भी अच्छी हूँ। और घर वाले सब कैसे हैं? अच्छा अच्छा, हाँ जान, आज मेरा बहुत अच्छा मूड है। मेरा आज अच्छा मूड है, बस बताऊँगी किस वजह से। जान एक बात बताओ ना। जान एक बात बताओ ना, सच सच कि आप मुझसे सच में प्यार करते हो? मुझे तो नहीं लगता कि आप मुझसे प्यार करते हैं। बस मुझे नहीं लगता। अगर आप प्यार करते होते तो मुझे दिन रात कॉल करते ना, आप तो कॉल ही नहीं करते। बस जब कॉल करती हूँ तो मैं ही करती हूँ। जान झूठ मत बोलो, मैंने कब मना करा? जान ऐसा नहीं बोलो, मैंने कभी कॉल का तो नहीं मना किया आपको। जान प्लीज़ यार, मज़ाक मत करो, झूठ मत बोलो, मैंने कब मना किया? अच्छा अच्छा, 1 या 2 मर्तबा मना किया होगा, ज़्यादा तो नहीं मना किया मैंने। बस दोस्त, आप खुद ही कॉल नहीं करते हैं। मैंने एक बार क्या मना किया तो क्या आप मुझे कॉल नहीं करेंगे? बस अब से मैं तुम्हें दोस्त कहूँगी, जान नहीं। मेरी मर्ज़ी, जब तुम मुझे कॉल नहीं करते तो मैं तुम्हें जान क्यों बोलूँ? नहीं, नहीं, मैं तो नहीं बोलूँगी। मैं तुमसे बेहद नाराज़ हो गई, जाओ यहाँ से, मुझसे बात ही नहीं करो। मैं तुमसे बहुत नाराज़ हो गई, जाओ यहाँ से, मुझसे बात मत करो। तुमसे मैं क्या बात करूँ यार? बस जाओ, मुझे लव यू तक नहीं कहते हैं। तो मुझे लव यू कहो अपने घर वालों के सामने। अपनी मम्मी के सामने मुझे लव यू कहो तो मानूँ। मेरी अपनी मम्मी से बात करवाओ ना। मज़ाक कर रही हूँ, मुझे नहीं करनी आपकी मम्मी से बात। बस मैं वैसे ही कह रही थी, मुझे नहीं करनी बात। अरे मज़ाक कर रही थी, अच्छा चलो सही है, मैं रखती हूँ। अरे मैं मज़ाक कर रही थी, अच्छा चलो सही है, मैं जा रही हूँ नीचे। बाद में बात करूँगी, ठीक है? ओके चलो सही है, मैं रखती हूँ फ़ोन अब। ओके, कहीं मम्मी ऊपर ना आ जाए। ओके ओके ओके, अल्लाह हाफ़िज़, बाय।